সর্বপ্রথমেই আমি প্রত্যেক যারা ব্লাড ডোনেশন করেছেন প্রত্যেককে আন্তরিক অভিনন্দন জানাচ্ছি আমাদের জিএনআরএফ এবং মোহাম্মদ ইয়েদ কমিটির পক্ষ থেকে কারণ এত কম সময়ের মধ্যে আমরা প্রায় চল্লিশ জনের মধ্যে ব্লাড দিয়েছেন এত অ্যারেঞ্জ করেছিলাম আমরা যেভাবে মানুষ আমাদেরকে সাড়া দিয়েছেন কারণ সময় ছিল না একদম কম সময়ের মধ্যে আমরা মোহাম্মদ ইয়েদ কমিটির প্রত্যেক সদস্যরা রয়েছেন এখানে হ্যাঁ বর্তমানে চলছিলে। আর আমরা এত কম সময়ের মধ্যে যে অ্যারেঞ্জমেন্ট করেছি তাদের এই সহযোগিতায় এবং আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের কলকাতা রিজনের রিজনের ম্যানেজার শেখ মোহাম্মদ কাফিল আহমদ সাহাব আমাদের মধ্যে রয়েছেন চর্কি মুকাম মসজিদের ইমাম সাহেব হাজরত মৌলানা আলিউল্লা সাহেব এবং এখানে উপস্থিত রয়েছেন জনি ভাই আমার জাকারিয়া ভাই মুস্তাক ভাই প্রত্যেক যারা মোহাম্মদ ইয়েদ কমিটির এবং আমাদের হেলথ ডিপার্টমেন্টের যিনি দায়িত্বে রয়েছেন মজিবুর ভাই আরও আমাদের দাওয়াত ইসলামের প্রত্যেক সদস্যরা এখানে উপস্থিত রয়েছেন আমি বিশেষ কিছু বলবো না যেভাবে আপনারা সাড়া দিয়েছেন আগামী দিনে আমরা এভাবে যাতে করতে পারি আর আজকের যে এই মহৎ কাজ যেটা হয়েছে ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্প অত্যন্ত সুন্দর আলহামদুলিল্লাহ খুব সুন্দর হয়েছে এখনও চলছে আলহামদুলিল্লাহ আমরা টার্গেট রেখেছি পঞ্চাশের অধিক হবে দেখা যাক আরও বাড়লে আরও ভালো হবে কারণ আপনাদের সবাই যেভাবে আমাদেরকে ফেসবুকের মাধ্যমে নিউজের মাধ্যমে সরাসরি সম্প্রচারের মাধ্যমে আমাদেরকে সহযোগিতা করেছেন আগামী তিন মাসের মধ্যে আমরা আরও চেষ্টা করব আরও যাতে ভালোভাবে করতে পারি কারণ প্রত্যেকের কাছে এখনও পর্যন্ত আমাদের কাছে প্রত্যেকদিন ফোন আসে যে রোগীদের মধ্যে রক্তদানে তো আলহামদুলিল্লাহ যদি এই যদি রক্তদানটা আমাদের মধ্যে সময় মতো পেয়ে যায় আর যদি আমাদের পেশেন্টকে আমরা ঠিক মতো পৌঁছে দিতে পারি তো আলহামদুলিল্লাহ আমাদের সবার ভালো হবে আর বিস্তারিত আরও কিছু বলবেন আমাদের চরকিসকাম ইমাম সাহেব হজরত মৌলানা আলিউল্লাহ আইবি সাহেব কি আপ জানতে হ্যাঁ কি আজ ইহা जी एन आर एफ़ गरीब नवाज़ रिलीफ़ फाउंडेशन के जानिब से ब्लड डोनेसन कैम्प यहाँ पर किया जा रहा है और अलहमद ला अभी तक यहाँ पर फोटी फाइव यूनिट्स जमा हो चुके हैं और अभी भी जो है डोनेसन का सिलसिला जारी है और आप सभी से अर्ज़ करूँगा मैं कि अभी के जो हालात हैं और घर में जिस तरह से पेशेंट हमें मिलते हैं कैंसर पेशेंट हो थीसीमिया के पेशेंट्स इन पेशेंटों को कहीं ज़्यादा जो है ब्लड की हाजत होती है किसी किसी को तो 40 यूनिट्स यानी फोर्टी पैकेट ब्लड लगता है और अगरचे अभी ऐसे हालात हैं कि आप किसी को पैसे मांग लो ना वो थोड़ा मदद कर देता है लेकिन इमिडिएटली खून मांगने पर मदद नहीं करता तो लेकिन अभी ये जो है नौजवानों के अंदर में अवरलेस नाले के लिए जो है ना जी एन ना आर गरीब नवाज रिलीफ फाउंडेशन के जानब से हमारे यहाँ के यूथ कमेटी के साथ में मिल के जो यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं ये हमारा सिलचर के अंदर में ने मतलब कि सेकेंड टाइम ब्लड डोनेशन कैंप यहाँ पे हो रहा है तो आइंदा भी हम फिर थ्री मंथ के बाद में फिर एक बार यहाँ पे सिलचर में ही ब्लड डोनेशन कैंप करने जा रहे हैं तो आप सभी से गुजारिश है जितने भी मुझे नौजवान सुन रहे हैं जो जहाँ तक भी मेरी आवाज़ जा रही है आप सभी से गुजारिश है कि अभी जो सिचुएशन है हमें आगे बढ़ के उम्मत मुस्लिम की और जो है उम्मत की खैरखाई के लिए जो है मेडिकल में जिस तरह के हालात जिस तरह के पेशेंट आ रहे हैं ब्लड की कमी की वजह से कहीं लोगों के जान चले जा रहे हैं तो इसमें आपके पास में खून है आप दे के किसी की जान बचा सकते हैं और ना भी दें तो आपका तीन महीने में ब्लड जाया ही होता है तो आप सभी से गुजारिश है कि आप डोनेट करें अगर डोनेट नहीं कर पाते से कोई कमजोरी है तो आप किसी के ज़रिए से या फिर किसी को साथ में ला भी यहाँ पर हमारी मदद कर सकते हैं और उमत मुस्लिमा की आप खैर खाई कर सकते हैं बस यही है गुजारिश की और जहाँ पे भी ऐसे नौजवान हैं जो ब्लड डोनेशन कैंप करना चाहते हैं और आपके पास में वलेंटियर्स मौजूद नहीं हैं तो आप हमसे राबता करें इन शेंटियर प्रोवाइड करेंगे और आपके वहाँ पे प्रॉपर तरीके से जो है ब्लड डोनेशन कैंप हो इसके अलावा अब जैसे कि दिसंबर महीना जनवरी महीना आ रहा है तो ठंड का मौसम है ब्लैंक ब्लैंकेट डिस्ट्रीब्यूशन इवेंट जी की तरफ से किए जाते हैं तो ये इवेंट हम आगे करने जा रहे हैं इसमें भी आप बड़ी तादाद में हमसे जुड़ सकते हैं आप भी जाके जो हमारे साथ में मदद कर सकते हैं ब्लैंकेट डिस्ट्रीब्यूशन में जुड़े फिर माहिर रमजान यानी फेबरी का महीना आ रहा है और मार्च महीने में माहिर रमजान है इसमें राशन की डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं जितने गरीब लोग हैं जो सफेद पोस्ट लोग हैं जो मांगने नहीं जाते हैं उनके घरों में जाके पूरे महीने का राशन हम पहुँचाते हैं उसमें आप हमारा साथ दें उसमें आप मदद कर सकते हैं आप हमारे साथ में जुड़ के भी खिदमत कर सकते हैं भले ही माल में मदद ना कर सके लेकिन तादाद में मदद कर सकते हैं तो इसमें आप हमसे जुड़ें फिर उसके बाद में आपका पानी की सबील का मुहिम शुरू होता है अप्रैल महीने से लेकर जून महीने तक फिर जुलाई महीने में प्लांटेशन इवेंट करते हैं फिर इसके बाद में मेडिकल कैंप्स हो गए फिर उसके बाद में फ्रूट डिस्ट्रीब्यूशन इवेंट इस तरह के हर महीने अलग अलग इवेंट्स होते जा रहे हैं तो आप हमारा इसमें साथ दें और इसको जो है ना अपनी कौम को आगे बढ़ाएं और इस तरह के काम हम करते तो हैं लेकिन दिखता नहीं है अब हमारी हाजत मतलब अब ये वक्त आ चुका है कि हमको ये काम जो है ना दिखाना चाहिए तो आप सभी इसमें साथ देके इस चीज़ को और बेहतर अंदाज से लेके बढ़ें जीएनआरएफ का साथ दें इंशाल्लाह हम आपके साथ हमेशा हाजिर हैं